न्यू ग्लाइकोडीन सिरप एलेम्बिक फार्मा के द्वारा बनाई गई एक सिरप है। इसका मुख्य इस्तेमाल सूखी खांसी, दर्द वाली खांसी से राहत पाने के लिए, उससे छुटकारा पाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। न्यू ग्लाइकोडीन सिरप खांसी और सर्दी की दवा है। खांसी, गले में बेचैनी, छींक आना, नाक से पानी जाना जैसी एलर्जिक स्थितियों में जो खांसी होती है उसके लिए ये सिरप बहुत ज़्यादा लाभदायक और फायदेमंद है। इस सिरप में क्लोरफेनिरामाइन और डेक्स्ट्रोमेथार्फन एक्टिव तत्व हैं। क्लोरफेनिरामाइन एक एंटी एलर्जिक दवा है। न्यू ग्लाइकोडीन सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह से करना चाहिए। बगैर डॉक्टर की सलाह से इस सिरप का इस्तेमाल